प्रेम से बोलिए मंगलमय भगवान की जय हो। जय जय मायापति की जय हो। जय हो अष्ट सिद्धि नवनिधि की जय हो। सदा भवानी दाहिने सन्मुख खड़े गणेश, पांच देव मिली रक्षा करहीं, ब्रह्मा विष्णु महेश, सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय हो। मंगलमय भगवान की जय। अष्ट सिद्धि नवनिधि की जय हो। मायापति भगवान की जय हो। जय जय रामचरित मानस ग्रंथ की जय हो। जय जय अयोध्या कांड की जय हो। किन्ननि मंजन तीर्थ राजा, नाई मुनि सिर सहित समाजा। ऋषि आयस शीस सिर राखी, करी दंडवत विनय बहुभाषी। प्रातः काल भरत जी ने तीर्थराज में स्नान किया और समाज सहित मुनि को सिर नवाकर और ऋषि की आज्ञा तथा आशीर्वाद को सिर चढ़ाकर दंडवत करके बहुत विनती की। पथगति कुशल साथ सब लिन्हे, चले चित्रकूट ही चित दिन्हे। राम सखा कर लीन दिन्हे लागू, चलत देह धरि जनु अनुरागु। तदंतर रास्ते की पहचान रखने वाले लोगों कुशल पथ प्रदर्शन के साथ सब लोगों को लिए हुए भरत जी चित्रकूट में चित लगाए चले। भरत जी राम सखा गुरु के हाथ में हाथ दिए हुए ऐसे जा रहे हैं मानो साक्षात प्रेम ही शरीर धारण किए हुए हो। नहीं पद त्राण शीस नहीं छाया, प्रेम नेम व्रत धर्मय माया। लखन राम सिय पंथ कहानी, पूछत सखहि कहत मृद बानी। न तो उनके पैरों में जूते हैं, न सिर पर छाया है, न उनका प्रेम नियम व्रत और धर्म निष्कपट सच्चा है। वे सखा निषाद राज से लक्ष्मण जी, श्री राम जी और श्री सीता जी के रास्ते की बातें पूछते हैं और वह कोमल वाणी से कहता है। राम बास थल बिटप बिलोके, उरे अनुराग रहत नहीं रोके। देखी दशासुर बरि सही फूला, भय मृद मही महु मंगल मूला। श्री राम जी के ठहरने की जगहों और वृक्षों को देखकर उनके हृदय में प्रेम रुके नहीं रुकता। भरत जी की यह दशा देखकर देवता फूल बरसाने लगे, पृथ्वी कोमल हो गई और मार्ग मंगल का मूल बन गया। किए जाहि छाया जलदा, सुखद बहई बरबात। तसमग भयउ न राम कहाँ, जस भा भरत ही जात। सियावर रामचंद्र की। बादल छाया किए जा रहे हैं, सुख देने वाली सुंदर हवा बह रही है। भरत जी के जाते समय मार्ग जैसा सुखदायक हुआ वैसा श्री राम जी को भी नहीं हुआ था। जड़ चेतन मग जीव घनेरे, जे चितई प्रभु जिन्ह प्रभु हेरे। ते सब भय परम पद जोगु, भरत दरस मेटा भव रोगु। रास्ते में असंख्य जड़ चेतन जीव थे। उनमें से जिनको प्रभु श्री राम जी ने देखा अथवा जिन्होंने प्रभु श्री राम जी को देखा, वे सब उसी समय परम पद के अधिकारी हो गए। परंतु अब भरत जी के दर्शनों के तो उनका भव जन्म मरण रूपी रोग मिटा ही दिया। श्री राम दर्शन से तो वे परम पद के अधिकारी ही हुए थे, परंतु भरत दर्शन से उन्हें वह परम पद प्राप्त हो गया। यह बड़ी बात भरत कही नाही, सुमिरत जिनहि राम मन माही। बारक राम कहत जग जेऊ, होत तरन तारन नर तेऊ। भरत जी के लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है, जिन्हें श्री राम जी स्वयं अपने मन में स्मरण करते रहते हैं। जगत में जो भी मनुष्य एक बार राम कह लेते हैं, वे भी तारने वाले हो जाते हैं। भरत राम प्रिय पन पुनि लघु भ्राता, कसन होई मगु मंगल दाता।
सिद्धि साधु मुनि बरस कहहीं, भरत ही निरखी हरस ही अलहीं। फिर भरत जी तो श्री राम जी के प्यारे तथा उनके बेटे भाई ठहरे, तब भला उनके लिए मार्ग मंगल सुखदायक कैसे न हो। सिद्ध साधु और श्रेष्ठ मुनि ऐसा कह रहे हैं और भरत जी को देखकर हृदय में हर्ष लाभ करते हैं। देखी प्रभाव सुरेश ही सोचू, जगु भल भल ही पोछ कहु पोछू। गुरु सन कहु करिय प्रभु सोई, राम ही भरत ही भेंट न होई। भरत जी के इस प्रेम के प्रभाव को देखकर देवराज इंद्र को सोच हो गया कि कहीं इनके प्रेम वश श्री राम जी लौट न जाए और हमारा बना बनाया काम बिगड़ जाए। संसार भर के लिए भला और बुरे के लिए बुरा है। मनुष्य जैसा आप होता है, जगत उसे वैसा ही दिखता है। उसने गुरु बृहस्पति जी से कहा, हे प्रभु, वही उपाय कीजिए जिससे श्री राम जी और भरत जी भेंट ही न हो। राम सकोचि प्रेम बसा, भरत समे सपेम पयोधि। बनी बात बिगड़न चाहती, करिय जतन को छलु सोधि। सियावर रामचंद्र की जय। श्री रामचंद्र जी सकोची और प्रेम के वश हैं और भरत जी प्रेम के समुद्र हैं। बनाई बात बिगड़ना चाहती है, इसलिए कुछ छल ढूंढकर इसका उपाय कीजिए। बचन सुनत सूर्य गुरु मुस्काने, सहस नयन बिनु लोचन जाने। मायापति सेवक सन माया, करई त उलटि परई सुरस राया। इंद्र के वचन सुनते ही देवगुरु बृहस्पति जी मुस्कुराए। उन्होंने 1000 नेत्रों वाले इंद्र को ज्ञान रूपी नेत्रों से रहित मूर्ख समझा और कहा, हे देवराज, माया के स्वामी श्री राम जी के सेवक के साथ कोई माया करता है तो वह उलटकर अपने ही ऊपर आ पड़ती है। तब किछु किन्ह राम रुख जानी, अब कुचाली करी होई हानि। सुन सुरेश रघुनाथ सुभाऊ, निज अपराध रिसा सिंह न काऊ। उस समय पिछली बार तो श्री राम जी का रुख जानकर कुछ किया था, परंतु इस समय कुचाल करने से हानि ही होगी। हे देवराज, श्री रघुनाथ जी का स्वभाव सुनो। वे अपने प्रति किए हुए अपराध से कभी रुष्ट नहीं होते। जो अपराध भरत कर करई, राम रोष पावक सो जरई। लोकहु वेद विदित इतिहासा, यह महिमा जानहि दुर्वासा। पर जो कोई उनके भक्त का अपराध करता है, वह श्री राम जी की क्रोध अग्नि में जल जाता है। लोक और वेद दोनों में इतिहास कथा प्रसिद्ध है। इस महिमा को दुर्वासा जी जानते हैं। भरत सरिस को राम स्नेही, जगु जब राम राम जप जेही। सारा जगत श्री राम जी को जपता है। वे श्री राम जी जिनको जपते हैं, उन भरत जी के समान श्री रामचंद्र जी का प्रेमी कौन होगा। मनहु नयानी अमर पति, रघुबर भगत काजु। अजसु लोक परलोक दुख, दीन दिन शोक समाज। सियावर रामचंद्र की जय हो। हे देवराज, रघुकुल श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी के भक्त का काम बिगाड़ने की बात मन में भी न लाइए। ऐसा करने से लोक में अपजस और परलोक में दुख होगा और शोक का समान दिनों दिन बढ़ता ही चला जाएगा। सुनु सुरेश उपदेश हमारा, राम ही सेवक परम प्यारा। मानत सुख सेवक सेवकाई, सेवक बैर बैरु अधिकाई। हे देवराज, हमारा उपदेश सुनो। श्री राम जी को अपना सेवक परम प्रिय है। वे अपने सेवक की सेवा से सुख मानते हैं और सेवक के साथ बैर करने से बड़ा भारी बैर मानते हैं। यद्यपि सम नहीं राग न रोसु, गहहि न पाप पूर्ण गुण दोषु। कर्म प्रधान विश्व करि राखा, जो जस करे सो तस फल चाखा। यद्यपि वे सम हैं, उनमें न राग है न रोष है और न वे किसी का पाप पुण्य और गुण दोष ही ग्रहण करते हैं। उन्होंने विश्व में कर्म को ही प्रधान कर रखा है। जो जैसा करता है वह ऐसा ही फल भोगता है। तदपि करहि सम विषम विहारा, भगत भगत हृदय अनुसारा। अनुगय लेपय मान एक रस, राम सगुन भय भगत प्रेम बस। तथापि वे भक्त और
अभक्त के हृदय के अनुसार सम और विषम व्यवहार करते हैं। भक्त को प्रेम से गले लगा लेते हैं और अभक्त को मारकर तार देते हैं। गुण रहित, निर्लेप, मान रहित और सदा एक रस भगवान श्री राम भक्त के प्रेम बस ही सगुण हुए हैं। राम सदा सेवक रुचि राखी, वेद पुराण साधु सुर साखी। असजिय जानि तजहु कुटिलाई, करहु भरत पद प्रीति सुहाई। श्री राम जी सदा अपने सेवकों भक्तों की रुचि रखते आए हैं। वेद पुराण साधु और देवता इसके साक्षी हैं। ऐसा हृदय में जानकर कुटिलता छोड़ दो और भरत जी के चरणों में सुंदर प्रीत करो। राम भगत पर हित निरता, पर दुख दुखी दयाल। भगत शिरोमणि भरत तेज, निटर पहु सुरपाल। सियावर रामचंद्र की जय हो। हे देवराजेंद्र, श्री राम जी के भक्त सदा दूसरों के हित में लगे रहते हैं। वे दूसरों के दुख से दुखी और दयालु होते हैं। फिर भरत जी तो भक्तों के शिरोमणि हैं, उनसे बिल्कुल न डरो। सत्य संग प्रभु सुरसितकारी, भरत राम आयस अनुसारी। स्वार्थ विवश विकल तुम हो, भरत दोषु नहीं राउर मोहु। प्रभु श्री राम जी सत्य प्रतिज्ञा और देवताओं का हित करने वाले हैं और भरत जी श्री राम जी की आज्ञा के अनुसार चलने वाले हैं। तुम व्यर्थ ही स्वार्थ के विशेष वश होकर व्याकुल हो रहे हो। इसमें भरत जी का कोई दोष नहीं, तुम्हारा ही मोह है। सुनी सुर बर सुर गुरु बर बानी, भा प्रमोद मन मिटे घलानी। बिरसी प्रसून हरसि सुर राऊ, लगे सराहन भरत सुभाऊ। श्री गुरुदेव बृहस्पति जी श्रेष्ठ वाणी सुनकर इंद्र के मन में बड़ा आनंद हुआ। उनकी चिंता मिट गई। तब हर्षित होकर देवराज फूल बरसाकर भरत जी के स्वाभाविक सराहना करने लगे। यही विधि भरत चले मग माही, दशा देखी मुनि सिद्धि सिहाही। जब ही राम कहि लेहि उषासा, उमगत प्रेम ममनहु चहुपासा। इस प्रकार भरत जी मार्ग में चले जा रहे हैं। उनकी प्रेममयी दशा देखकर मुनि और सिद्ध लोग भी सराहते हैं। भरत जी जब भी राम कहकर लंबी सांस लेते हैं तभी मानो चारों ओर प्रेम उमड़ पड़ता है। द्रवहि बचन सुनि कुलि सब पसाना, पुरजन प्रेम न जाई बखाना। बीच बास करि जमु नहीं आए, निरखि नीर लोचन जल छाए। उनके प्रेम और दीनता से पूर्ण वचनों को सुनकर वज्र और पत्थर भी पिघल जाते हैं। अयोध्या वासियों का प्रेम कहते नहीं बनता। बीच में निवास मुकाम करके भरत जी जमुना जी के तट पर आए। जमुना जी का जल देखकर उनके नेत्रों में जल भर आया। रघुबर बर नबी लोकी बर, बारी समेत समाज। होत मगन बारिधि बिरह, चढ़े विवेक जहाज। सियावर रामचंद्र की जय हो, पवन सुत हनुमान की जय हो। श्री रघुनाथ जी के श्याम रंग का सुंदर जल देखकर सारे समाज हित भरत जी प्रेम विहल होकर श्री राम जी के विरह रूपी समुद्र में डूबते डूबते विवेक रूपी जहाज पर चढ़ गए। अथति जमुना जी का श्याम वर्ण जल देखकर सब लोग श्याम वर्ण भगवान के प्रेम में विहल हो गए और उन्हें न पाकर विरह व्यथा से पीड़ित हो गए। तब भरत जी को यह ध्यान आया कि जल्दी चलकर उनके साक्षात दर्शन करेंगे। इस विवेक से वे फिर उत्साहित हो गए। यमुन तीर तेहि दिन करि बासु, भयउ समय समबब सबहि सुपासु। राति ही काटी घाट की तरनी, आय अगणित जाहिन बरनी। प्रेम से बोलो मंगलमय भगवान की जय हो।